إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ويقول كذلك لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس اجمعین. حاضرین جمعہ اور خواتین اسلام، حسب معمول میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ احزاب کی آیت تلاوت کی، جس کا مطلب یہ ہے یقیناً تمہارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں بہترین نمونہ ہے اس کے لیے جو کہ اللہ پر آخرت پر ایمان لاتا ہے، اس کے لیے بہترین نمونہ ہے اور اللہ کو خوب یاد کیا. دوسری آیت سورہ آل عمران کی پڑھی، اس کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اللہ کا بڑا احسان اور کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہی میں سے ایک پیغمبر کو بھیجا جو اس کی آیتوں کو تلاوت کر کے سناتا ہے اور ان کو صاف ستھرا کرتا ہے شرک سے، بیماریوں سے، اور ان پر آیتیں تلاوت کرتا ہے. اس سے پہلے وہ گمراہیوں میں تھے. حدیث بھی پڑھ کر سنائی جو بخاری مسلم کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں کا کوئی بھی آدمی اس وقت تک کامل مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک کہ میری محبت اس کے دل میں اس کے ماں باپ سے، اس کے بچوں سے اور سارے لوگوں سے بڑھ کر نہ ہو جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کے متعلق اس سے پہلے آپ نے دو مرتبہ سنا، دو خطبے میں سنا. اب آج کا خطبہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش اور اس میں کیا کیا ہوا. یہ تو عبد المطلب جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا تھے نا، وہ سمجھیے ان کے بیٹے بچ گئے عبداللہ. اونٹ سو اونٹ دے دیے، کھلا دیے لوگوں کو، اللہ نے ان کی جان بچا لی. جب وہ 22 سے 25 سال کے درمیان تھے یا 22 سال کے تھے، ان کو شادی کی فکر ہوئی کہ بچے کی شادی کر دینا چاہیے. تو ان کا بھی ایک طرح سے سسرال سمجھیے مدینہ. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ننیال کا خاندان وہ بھی مدینہ، دادی کا خاندان، دادا کا خاندان مکہ. تو وہاں ایک عورت کا انتخاب کیا جن کا نام تھا آمینہ. وہ آمینہ تھی، ان سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے والد عبداللہ کی نسبت طے ہوئی، رشتہ طے ہوا اور شادی ہو گئی. اب اس کے بعد ایک سال تھے، دو سال تھے، کچھ بھی تھے، اس کے بعد کمانے کے لحاظ سے، کمانے کے لیے وہ گئے قریش کے قبیلے کے ساتھ یمن کی طرف، دوسرے ملکوں کی طرف. لوٹ کر آئے تو وہیں بیمار پڑ گئے. وہ آتے وقت بیمار پڑ گئے. اب بیمار پڑ گئے تو سارے لوگ تو مکے کے آ گئے، لیکن وہ بولے میں یہیں رہ جاتا ہوں مدینہ میں، طبیعت اچھی ہونے کے بعد میں آؤں گا. تو رہ گئے مدینہ میں. عبد المطلب کو جب معلوم ہوا تو اپنے بڑے بیٹے حارث کو بھیجے، جا کے بلا کے لے آؤ. جب گئے تو شاید عبداللہ کا انتقال ہو گیا تھا، وہی ان کو دفن کر دیے،
ऐसे हो गया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी पेट में थे कि इंतकाल हो गया आपके वालिद का। उसके बाद अब आपकी विलादत हुई, विलादत हुई तो उस वक्त दो तीन चीज़ें ज़िक्र की जाती हैं। एक बात तो ये ज़िक्र की जाती है कि साहब रोम और फारस की जो सल्तनतें थी ना उनके गोया खातिमे का ऐलान हो गया। इस तरह के फारस का जो बादशाह था उसके मुतल्लिक दो तीन बातें आईं। एक तो ये कि साहब सावा एक दरिया था जो कभी खुश्क नहीं होता था तो पानी ख़त्म हो गया, और उसी तरह एक आग जो जल रही थी 1000 साल से कभी बुझी नहीं थी वो आग भी बुझ गई। अब लोगों को ताजुब हुआ कि साहब बड़ा परेशान हुआ बादशाह, और ये कि साहब ख्वाब देखा हमारे रसूल के दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कि आसमान से एक नूर ज़मीन तक आया, फिर दाएं बाएं फैला, फिर ये कोई दरख्त निकला उसके पत्ते में रोशनी थी, सारे लोग उस पत्ते को पकड़ने लगे। इस तरह के ख्वाब जिक्र किए जाते हैं। तो बहरहाल जो भी हो 1000 साल से आग कैसे नहीं बुझी, उसका तरीक़ा यही होता है कि आग जलाते हैं, जब बुझने की होती और एक लकड़ी डालते हैं, जब बुझने की होती और एक लकड़ी डालते हैं। ऐसा हर जगह होती, बड़े बड़े मंदिरों में आग जलाते ऐसा, वो आग बुझने नहीं देते, वो आग भी बुझ गई। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। आमिना का क्या हाल था? बहुत ही प्यारी सुबह थी, बहुत ही अच्छी सुबह थी। तो वो तारीख ज़्यादातर मशहूर 12 रबीउल अव्वल है, लेकिन दूसरी तारीखों से मालूम होता है 9 रबीउल अव्वल को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, फजर के बाद और सूरज निकलने से पहले पैदा हुए। आसानी से पैदा हुए, बाज़ रिवायतों में यूँ भी आता है पैदा हुए तो ऐसे मालूम जैसे सजदा कर रहे हैं या रुकू में हैं, इस तरह पैदा हुए, आसानी के साथ पैदा हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हो गई। अब आमिना ने फौरन ख़बर भेजी अब्दुल मुत्तलिब को कि आइए बच्चा पैदा हुआ है इसको देखिए। फौरन अब्दुल मुत्तलिब बहुत खुश होकर आए, आते ही फौरन अपने इस प्यारे बच्चे को लेकर काबे के अंदर गए, मक्के के मस्जिद हराम के अंदर गए। जाने के बाद वहाँ उसके लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चे हैं ना उनके लिए दुआ की, दुआ करके फिर लेकर आए और बड़ी दावत की, और उसमें लोग शरीक होकर पूछे इनका नाम आपने क्या रखा? का मोहम्मद। का ये नाम तो अरब में नहीं लगते ना, नहीं रखते ना, आप क्यों ये नाम रखे? बोले नहीं, मैं चाहता हूँ कि मेरा बेटा दुनिया में काबिल तारीफ बने, लोगों को इसका फ़ायदा पहुँचाए, इसलिए मैंने इसका नाम मोहम्मद रखा है। बाज़ रिवायतों से मालूम होता है कि आपकी माँ आमिना ने इनका नाम रखा अहमद, जो सूरह सफ़ के अंदर भी आता है ना मुदस्सिर रसूलियतिन मिन बादी इस्म अहमद, ये नाम रखा। दूध पिलाना ज़िम्मेदारी माँ की पहली ज़िम्मेदारी होती है, माँ दूध पिलाती है ना, माँ दूध पिलाती है, लेकिन दूध बहुत कम था। एक तो शौहर का इंतकाल, फिर उसका गम की ज़िंदगी, अब उनका दूध बहुत कम था। तो फुवई बा रज़ी अल्लाहु अन्हा अबू लहब की बांदी थी, अबू लहब की बांदी थी फुवई बा, उस औरत का नाम था, वो भी दूध पिलाई और जाके अबू लहब को बोली हाँ तुम्हारे भाई के यहाँ बच्चा पैदा हो गया। इतना खुश हुआ अबू लहब, फौरन बोला तू आज से आज़ाद। अल्लाह के रसूल की पैदाइश की खबर सुन के बहुत खुश हुआ और उनको आज़ाद भी कर दिया। लेकिन जब अल्लाह के रसूल ने ऐलान किया नबी होने का, सख्त दुश्मन बन गया, सगा दुश्मन, ये सगा चचा लेकिन दुश्मन बना, ताया बोलते ना वैसा, बहुत सख्त दुश्मन बना, अल्लाह बचाए। बहरहाल तो ऐसे हुआ, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, माँ का दूध पिया, फिर थुवैबा का दूध पिया। थुवैबा का दूध हमारे रसूल के चचा हमजा भी पिए थे, ऐसा
एक दूसरे का दूध पी सकते हैं। मतलब ये है जिसके भी बच्चा है वो अपने बच्चे को पिला के दूसरे बच्चे को वो दूध पिला सकती है। अब ये हुआ कि सब अरब में आम तौर पर ऐसा रिवाज था, बच्चा पैदा होने के बाद दूसरी जगह भेज देते, जिसको हम लोग बोलते ना देहात खेड़ा बोलते ना वैसा, वहाँ जाकर बच्चे खेलते कूदते उछलते, अच्छी फिजा रहती, वबा नहीं रहती, वहाँ परेशानियाँ बीमारियाँ नहीं रहती हैं। हर साल हर 6 महीने में आती थी औरतें मक्के में तलाश करते हुए, किसी के यहाँ बच्चा है क्या, दूध पिलाना चाहते हैं क्या, उनका बच्चा रहता ना, किसी और बच्चे के दूध पिलाने के लिए ऐलान करते हुए आते। तो 10 औरतें आईं, बनू साद कबीला वहाँ से 10 औरतें आईं, सबको बच्चा मिल गया, 9 को बच्चा मिला। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जब थे ना, वो भी आते और कोई पूछती ये बच्चा, हाँ दूध पिलाना है, अच्छा इनके वालिद हैं क्या, नहीं हैं यतीम है, अच्छा इनके दादा हैं क्या, वालिद हैं क्या, क्या देंगे ये लोग। वो इनाम चाहते थे, वो चाहते थे कि साहब दूध पिला के जब ला के देंगे, इनाम देंगे ना, पैसा देंगे ना, इनकार करके चले जाते, नहीं चाहिए नहीं चाहिए नहीं चाहिए। हलीमा भी आई, उनके पास भी पेश किया गया कि साहब इनको दूध पिलाना है, वो भी जब ये सुनी कि साहब ये बच्चा यतीम है, तो वो भी बोलती कि साहब नहीं नहीं पिलाती। अब वो खुद कहती हैं हलीमा मैं आई, कि बनू साद के 9 औरतें मैं ये 10 मिलकर आए, मेरी एक दुबली पतली सफ़ेद रंग की गधी थी, गधी भी घोड़े के खरीब खरीब होते ना वहाँ के, उस पर बैठकर आई, चलती ही नहीं थी चलती ही नहीं थी, सब आगे आगे बढ़ जाते, बोलते क्या इतना सताती तो जल्दी आना। इसी तरह उनके शौहर भी थे और एक ऊँटनी भी थे, वो भी दुबली पतली, हम वहाँ टाइप में उस वक्त बहुत सख्त खाहत चढ़ने के लिए, घास नहीं कुछ भी नहीं चारा जानवरों के लिए, और इनके लिए भी बहुत परेशानी। कहती हैं कि मेरा बच्चा रात भर होता था, ये खतरा दूध नहीं मिलता था, उसकी वजह से हम दोनों भी नहीं सोते थे। मैं भी आई मक्के को, उस पर भी ये पेश किए गए, तो मैंने कहा नहीं यतीम बच्चा मैं नहीं देती। फिर उसके बाद देखी कि कोई बच्चा मुझे नहीं मिला, अब 9 के 9 लेकर जा रहे हैं बच्चों को। मैं अपने शौहर से बोली देखो सबको बच्चा मिला, मुझे बच्चा नहीं मिला जी, क्यों ना उसी बच्चे को जाके ले लें, मजबूरी में जाके ले ली, जाके कहा ठीक है ला तुम्हारे बच्चे को। लेकर आई, आने के बाद जहाँ वो पड़ाव किए थे समझिए, वहाँ गोद में रखी बच्चे को, प्यारे नबी को, छाती में दूध आ गया, और इतना दूध आया कि अल्लाह के रसूल भी पी लिए, बच्चे ना पी लिए, और उनके जो भाई थे उसका असली बेटे वो भी पी लिए, दोनों खूब पी लिए। फिर उसके बाद हमारे शौहर कहते हैं मेरे शौहर वो ऊँटनी के पास जाकर देखे तो उसके थन में भी दूध भरा हुआ है, वो भी दो कर लाए, मैं भी पिया वो भी पिए, दोनों सैर होकर पिए, बच्चे भी सैर होकर पिए, रात आसानी से गुजरी। दूसरे दिन जब निकलने लगे तो ये गधी बहुत भागती और ऊँटनी भी बहुत तेज चलती, सारे लोग बोलते हलीमा तो वही गधी है क्या जिस पर आए थे, हाँ वही है, क्या हो गया इतनी तेज जाती। तो इस तरह वहीं से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सब चीज़ें शुरू हो गई। कितनी बाबरकत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी शुरू होती है। बहरहाल चले गए वहाँ लेकर ताइफ को, जाके वहाँ दूध पिलाते थे, और इनकी बकरी और इनके जो वो थे ऊँटनी जहाँ भी चढ़ के आती खूब अच्छी तरह पेट भर के आती, बाकी जितने लोगों की बकरियाँ होती या ऊँटनियाँ होती आते सूखे, वही घास चारा नहीं मिलता खुला नहीं मिलता, वो सब बोलती चराने वाले से कमबख्त हो, हलीमा जहाँ उसके जानवर को चराने जाते ना वहाँ तुम भी चराओ, काम भी वहीं चुराते हैं करीब करीब में चराते हैं, लेकिन नहीं उनके अजीब वरीब किस्सा उनका। इस तरह वो रहने लगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ के अंदर।
अब दूध पिलाने का मसला है। दूध अल्लाह ताला छाती में पैदा करता है, जब बच्चा पैदा होने के लिए एक दो दिन रह जाता है छाती में दूध आ जाता है, उससे पहले दूध नहीं आता, वो भी एक अलामत होती है। साहब कल परसों जच्ची होने वाली है तो खुद औरत भी टेस्ट करके देख लेती है, हाँ दूध है, तो फौरन एडमिट भी हो जाती है। ये भी अल्लाह की कुदरत है, देखिए ना ऐसे होता है। दूध दो साल पिलाना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा, उससे ज़्यादा नहीं पिला सकते, बच्चा चाहता भी है नहीं। हिसाब रखना चाहिए कि बच्चा कब पैदा हुआ, शान के हिसाब से अगर दो साल हो गए तो बच्चे का दूध टिका देना चाहिए, कितना भी बच्चा ख्वाहिश करे नहीं पिलाना चाहिए। उसके लिए औरतें बहुत सारी तदबीर करके बच्चे का दूध छुड़ा देती हैं, बहुत अच्छी बात है। वैसे भी कहते हैं कि साहब का माँ कम से कम आज की तारीख के मुताबिक माँ कम से कम 6 महीना दूध पिलाए, मालदार हो, गरीब हो, मोटी हो, सेहतमंद हो, ताज़ा हो, कैसी भी हो, पिलाए, दो दो खतरा निकले तो भी 6 महीने तक दूध पिलाए ज़रूर। 2 साल तो बहुत अच्छा है, कम से कम इतना पिलाए, वरना तो कैंसर का खतरा होता है। बहुत सारे औरतों को कैंसर होता है छाती का, उसके सबब में से एक सबब यह भी है कि दूध नहीं पिलाते। दूध नहीं पिलाने की वजह से जो दूध की नाली रहती है उसके बंद हो जाती है, वहाँ कोई भी दुम्बल वगैरह आ जाता है, फिर वहाँ से बीमारी शुरू होती है, ऐसे होता है। ये एक सबब है, इसका मतलब ये नहीं कि जो भी नहीं पिलाते उनको सब ऐसे हो जाता है, वरना मक्के की औरतें कहाँ पिलाती थी, वो तो भेज देती थी ना, भेज के चाहे किसको पिलाएंगी, वो ऐसा होता था। दूध मुसलमान बच्चा है, काफिर औरत को सिर्फ दूध पिला सकते हैं, उसकी वजह से कोई भी फर्क नहीं पड़ता, काफिर औरत है। आमतौर पर हमारे बचपन में ऐसा होता था, घर में बच्चे होते तो काम वालियाँ जो होती थी नान मुस्लिम, जिनको हम लोग ढेरनी कहते हैं, आके 2-3 मरते पिला देती, पिला के उसका पैसा देते थे साहब मेरे बच्चों को पिला दे, माँ भी पिलाती और वो भी पिला के जाते, बच्चे तंदुरुस्त होते। लेकिन अब सुबह सब तो ख़त्म हो गया, अब डब्बे का दूध ही पिलाया जाता है और गाय और भैंस का दूध ही बच्चों को पिलाया जाता है। सेहत के लिए सबसे अच्छा वही दूध है, माँ का दूध है, इंसान का दूध है, उससे सेहत बच्चे की भी बनती है, बच्चे के अंदर वो उम्मत मुदाफ़त पैदा होती है, बच्चे बीमार जल्दी नहीं होते हैं। तो दूध पिलाने के अंदर एक हिकमत है, ज़्यादा से ज़्यादा 2 साल दूध पिला सकते हैं। एक बात यह भी होती है, दूध पिलाने की मुद्दत में बीवी से सोहबत करे तो बच्चा होता क्या? कुछ लोगों का ख्याल है कि बच्चा नहीं होता दूध पिलाने की मुद्दत में, बच्चा नहीं होता, लेकिन ये बात सही नहीं है, बच्चा हो जाता, रहम में बच्चा पैदा हो जाता। फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हजरत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पैदा हुए ना, पैदा होके अभी वो नहाई धोई और दूसरे तीसरे दिन या चौथे पांचवें दिन समझिए दोबारा हमल आ गया, दोबारा हमल ठहर गया। तो हसन हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुमा में सिर्फ 10 महीने का फ़र्क था, 11 महीने का फ़र्क था, इतना ही फ़र्क था। तो बच्चा रहम में आ जाता है दूध पिलाने वाली औरत के लिए भी। अलबत्ता ऐसा होता है कि बच्चे जो दूध पीते हैं दूसरा बच्चा पेट में आने के बाद ज़रा दूध की कैफियत बदल जाती है, बच्चों को ज़रा मोशन पैखाने वगैरह होने लगते हैं, लेकिन उसकी वजह से कोई नुकसान नहीं होता है। तो दूध के भी अहकाम ये हैं इस्लाम के अंदर, इसीलिए मैंने कहा कि हम ऐसी बातें बयान करेंगे, औरतों को भी फ़ायदा हो, लोगों को भी फ़ायदा हो कि साहब ये सब बातें सुनकर जान कर रखें, ये सब दीन की बातें हैं, इसलिए इनको बताना ज़रूरी है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ रहते थे हलीमा सादिया के पास, और बच्चों के साथ खेलना कूदना उछलना ये सब चीज़ें होती थी। अब 2 साल हो गए, अब लाके बच्चे को देना है, अब ये 2 साल तक आए नहीं क्या, एक दिन भी उसका जिक्र नहीं है। लेकिन माँ जो है ज़रूर अपने बच्चे को देखना चाहती होगी, हो सकता 1-2 महीने में या 4 महीने ला ला के बता के ले जाते होंगे। 2 साल हो गए, अब इनको ये वक्त, सब 2 साल तो हो गए,
अब बच्चे को ले जाके दे देना है, रंज है, कितना प्यारा बच्चा, इतने बरकत वाला बच्चा, ले जाके कैसे दें, भला जाके देना है। गए जाके उनके वालिदा से बोले, देखो बच्चा जो है बहुत सेहतमंद है, बहुत अच्छा है, मक्के के अंदर वबाएँ बीमारियाँ ज़्यादा हैं, हमको डर है कि इस बच्चे को भी कोई बीमारी नहीं आ जाए, इसलिए हम चाहते हैं कि आप और कुछ दिन तक या कुछ महीने तक हमारे पास ही बच्चे को रहने दीजिए ना, बच्चा अच्छा सेहतमंद हो जाएगा। पहले तो बोली नहीं नहीं हो गया, नहीं नहीं आप देखिए गौर कीजिए, जब ये हुआ कि सब बच्चा बीमार हो जाएगा फलां फलां बोले, तो कहा ठीक है लेकर जाओ। बहुत खुश होकर लेके आ गए कि चलो अल्हम्दुलिल्लाह, अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 3 साल से ज़्यादा होने लगी, यानी कि 1 साल तक भी अल्लाह के रसूल अच्छे मोटे ताज़े तरबा तंदुरुस्त अच्छे हो गए थे। लेकिन 3 साल के बाद जो वाकया पेश आया, उसकी वजह से ले जाके हलीमा ने वापस कर दिया बच्चे को, प्यारे नबी को लेके जाके वापस कर दिया। उसके मुतल्लिक इंशाअल्लाह तफसील से आइंदा खुद में बोलने की कोशिश करेंगे। इससे आज ये मालूम हुआ कि अल्लाह के रसूल के पैदाइश के वक्त से दुनिया के अंदर एक चेंज आया, बहुत सारे चेंजेस आए दुनिया के अंदर अल्लाह के रसूल पैदा होते ही। और अबू लहब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा, वो जो है खुश होकर पैदाइश पर आज़ाद किया, लेकिन अल्लाह के रसूल जब नबी बने तो दुश्मन नंबर 1 बन गया, ऐसा वो हो गया। इस तरह ये भी मालूम हुआ। तीसरी बात ये मालूम हुई कि दूध पिलाना माँ के लिए, बच्चे के लिए, बच्चे के लिए माँ दूध पिलाए ज़रूरी है, अगरचे कि यह खतरा दो खतरा भी आता हो, पिलाए ताकि बच्चे की जो ग़िज़ा है, माँ का दूध सबसे अच्छा होता है, इसलिए पिलाए। और यह भी मैंने बताया, इसमें मुस्लिम नान मुस्लिम की कोई कैद नहीं है, किसी का भी दूध पिया जा सकता है, छोटे बच्चे को पिलाया जा सकता है, लेकिन 2 साल से ज़्यादा नहीं पिलाना चाहिए, अपना दूध हो किसी और का दूध हो, 2 साल की मुद्दत ज़्यादा से ज़्यादा होनी चाहिए। ये सारी बातें मैंने बताई। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह सुभान व तआला हमारे प्यारे रसूल की मोहब्बत हमारे दिलों में जागोजी करते, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नमूने को अपनाने की हम सबको तौफीक नसीब करवाए। अल्लाह ताला सबकी परेशानियों को दूर करे, मुसलमानों की परेशानियों को दूर करे, अल्लाह ताला जालिमों के जुल्म का की हुकूमत का खातिमा करे, अमन अमान की ज़िंदगी मुसलमानों को नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हम सारे लोगों के गुनाहों को माफ़ फरमा दे, हमें सब जो बीमार हैं अल्लाह ताला उनको सेहत दे, हमें से जो कर्ज़दार हुए अल्लाह ताला उनके कर्ज को अदा करने की कोई सूरत पैदा कर दे, हमें से जिन बच्चियों की औरतों की बच्चियों की शादी नहीं हुई अल्लाह ताला उनके लिए अच्छे से अच्छे जोड़े नसीब फरमाए, अल्लाह ताला सबकी मुश्किलों को दूर फरमाए। अक़ुल क़ौली हाज़ा वस्तग़फ़िरु लि वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फ़िरूहु इन्नहु ग़फ़ूरुर रहीम।